अस्सलाम वालेकुम। आज हम जा रहे हैं प्रिंसेस आइलैंड। तो चलें जी, लेट्स गो विद मी और फुल डे हम आपको प्रिंसेस आइलैंड में विज़िट कराएंगे और दिखाएंगे क्या क्या एक्टिविटीज़ हैं। डे क्रूज़ भी कीजिएगा। तो चलें जी, हम जा रहे हैं एंजॉय करने और आप रुक रहे हैं हमारे साथ जुड़े हुए और फुल व्लॉग एंजॉय कीजिए। तो जी ये है शिप और इसमें जो है आपको 3 फ्लोर नज़र आएंगे और सब एक ही जैसे हैं और आप हमारे साथ चलते जाइए। और अब हम आपको दिखाते हैं आगे जाके कि कितने फ्लोर हैं। और ये देखिए जी, अभी जो है हम फर्स्ट सेकंड फ्लोर पे आए हैं और इसके बाद हम आपको विज़िट कराएंगे थर्ड फ्लोर का। बहुत बड़ा क्रूज़ था और इवन बहुत ही खूबसूरत, सेटिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी है और सर्विसेज बहुत अच्छी हैं। तो आप लोग ये देखें, फुल जो है वो आप यहाँ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपका दिल कर रहा है आप बाहर आके खड़े हो जाएं तो बालकनीज़ भी हैं और आप वहाँ पे भी आके खड़े होकर एंजॉय भी कर सकते हैं और आराम से आप विंडो साइड पे भी बैठ सकते हैं। तो ये देखें जी, बहुत ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और हम बहुत एंजॉय कर रहे हैं और यहाँ जितने भी लोग आए हैं वो सब बहुत एंजॉय कर रहे हैं। और व्यू माशाल्लाह, आप व्यू चेक करें, व्यू तो बहुत ही खूबसूरत है। यहाँ से आप सी के बीच में हैं और आप आसमान देखें और हवाएं देखें और बहुत इंजॉय करें। हमें बहुत मज़ा आ रहा है। प्लीज़ जब भी आप विज़िट करें इस्तांबुल तो आप ज़रूर जाइएगा और ज़रूर विज़िट कीजिएगा। तो जी बीच बीच में मैं आपको अपडेट देती रहूँगी, तो आप हमारे साथ रहिए और हमारे साथ फुल क्रूज़ को एंजॉय कीजिए। और यहाँ पे एक जो अंकल हैं वो जो है वो आगे आप देखेंगे कि ये कुछ लेमन के लिए जो है अपनी मार्केटिंग कर रहे हैं, बेच रहे हैं कि आपने किस तरीके से इसको स्क्वीज करके लेमन जूस को निकालना है। ये भी हमने बाय किया, बहुत मज़ा आया। ये भी बहुत मज़े की चीज़ है। Çekirdek yoğurt kokuyor. Efendim bugün misafiriz biz. Şimdi bunu kaldırıp atmayın. Değerli yolcular, bakın kapağı var demiştim. Kapatın, dolaba koyun. Alet bunu muhafaza ediyor. Evet, kapak sayesinde hava almıyor. Birkaç gün sonra bir limon suyu aldım. Bakın yine kapağı kaldırıp yanlardan yavaş yavaş okşayın. Elektrik parası yok, su parası yok efendim. Böyle tertemiz. Hatta bir limon suyu. Son olarak limonun işareti tıkanmaması için avucunuza alın, sakın alet kırılmaz. Evet, şöyle sıkı edelim. Ne kadar sıkarsan sık, alet kırılmıyor. Bir de bakın limonun işaretini açalım. Bir damla su kalmış mı hep beraber böyle. Hemen söylüyorum fiyatını, bir saniye. Bir saniye efendim. Pardon, bu arada limon su içmek isteyen varsa içeriz. Bardaklarız. Buyur delikanlı. Şöyle köşeye geçelim. Sayın yolcular, bakın limonun işaretini açıyorum. Evet, limonun işaretini açıyorum. Aletin en büyük özelliği, buyurun demin dediğim gibi, yalnızca çekirdek kabuk olarak kalmış. Bakar mısınız? Limonla bir damla daha kalmamış, yalnızca çekirdek kabuk olarak kalmış. Evet, olay bu. Evet, aletin fiyatı kaç para? Sayın yolcular, bakın 10 lira, 20 lira değil. Değil efendim. Şöyle paketlerde 3 tane var. Evet, paketlerde 3 tane var. 3 tanesi bir arada 5 lira efendim. Tabii, tabii efendim. Tamam, ben veriyorum. Şöyle gösterelim bakın, paketlerde 3 tane var. Sayın yolcular, 3 tane. चलें हम आपको विज़िट करवाते हैं क्रूज़ की थर्ड फ्लोर और टॉप फ्लोर है, वहाँ चलते हैं और उसका भी व्यू एंजॉय करते हैं। ये देखिए जी, कितने सारे लोग जो है यहाँ पे हैं और कितना फुल ये हुआ है और यहाँ सब वेदर एंजॉय कर रहे हैं मज़े से और व्यूज़ एंजॉय कर रहे हैं। और ये देखें जी, कितने सारे लोग जो है वो प्रिंसेस आइलैंड हमारे साथ जा रहे हैं। डिफरेंट आइलैंड्स हैं, कुछ आधे किसी आइलैंड में उतरेंगे और आधे प्रिंसेस आइलैंड जा रहे होंगे और वहाँ चल के हम आपको मज़ीद विज़िट करवाएंगे।
जी फाइनली हम आ गए हैं और ये देखें जी क्रूज़ का जो डोर है वो ओपन हो रहा है। अब हमने बाहर जाना है और बाहर जी हम आ चुके हैं प्रिंसेस आइलैंड। और अब आप हमारे साथ रहिएगा, हम आपको फुल विज़िट करवाएंगे, फुल आपको दिखाएंगे कि प्रिंसेस आइलैंड कैसा है। और यहाँ पे देखें जी आप, बहुत ही क्यूट और बहुत ही खूबसूरत सा एक जो है वो कपल जा रहा है। और ये देखें जी, ये दोनों हैं वो कपल और इनका एक अदर बेबी भी है और नैनी भी साथ में जा रही है इनकी, और ये दोनों का एक बहुत खूबसूरत बेबी भी था। तो ये है जी प्रिंसेस आइलैंड। यहाँ तमाम लाइन से रेस्टोरेंट्स बने हुए हैं। हम थोड़ा सा इसको एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं कि एक्चुअल में यहाँ पर है क्या। वैसे मेरी एक फ्रेंड ने मुझे सजेस्ट किया था कि यहाँ पे बहुत ही रोमांटिक किस्म की जो है वो घोड़ा गाड़ी होती है, उस पर ये फुल आपको प्रिंसेस आइलैंड का विज़िट करवाते हैं और वो जो है वो बहुत रोमांटिक और बहुत मज़े की है। तो जी चलें हम देखते हैं वो और उसके बाद चेक करते हैं। तो जी कहीं मत जाइए, साथ रहिए, अभी बहुत कुछ देखना बाकी है। Normal çağırırken de gelmedi. Allah'ım yarabbim, şimdi tartışacaklar ya. यहाँ पे बहुत मज़े की शॉपिंग भी है, ज्वेलरी है और बहुत सारी चीज़ें, इयररिंग्स वगैरह और बहुत सारी चीज़ें मिल रही थी। यहाँ से मैंने कुछ इयररिंग्स बाय किए और जी उसके बाद जी हम अभी देख रहे हैं यहाँ पे कहीं भी घोड़ा गाड़ी नहीं है। हमने 2-3 जगह से पूछा पर उन्होंने बताया कि अब वो बंद हो चुकी है कोविड की वजह से, और अब केबल कार और ये साइकिल्स और केबल्स कार अवेलेबल है। पहले हम इस एरिया को एक्सप्लोर करते हैं, उसके बाद जो है हम डिसाइड करेंगे कि हमने क्या करना है। यहाँ बहुत ही मज़ेदार किस्म का शूट हो रहा था। यहाँ हमने भी थोड़ी सी पिक्चर्स खींची, तो मैं आपके साथ वो पिक्चर शेयर करती हूँ। बहुत मज़े का शूट हुआ यहाँ पे। और इसके बाद जी हम चलते हैं आगे, और आगे आप ये देखें बहुत मज़े की स्टॉल्स लगे हुए हैं, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही कलरफुल यहाँ स्टॉल लगे हुए थे। और स्टॉल्स के अंदर कुछ डिफरेंट ट्रेडिशनल किस्म की चीज़ें बिक रही थी। और ये देखें ये कितना खूबसूरत स्टॉल है और कलरफुल ऑरेंज पिंक और बहुत मज़े का। ये जो है वो केबल कार है और केबल कार में ही हमें पूरा प्रिंसेस आइलैंड घूमना पड़ेगा क्योंकि हम पैदल नहीं घूम सकते, बहुत बड़ा है और बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग है। तो जी हम जा रहे हैं अभी बुक करवाने केबल कार और उसके बाद हम आगे विज़िट करेंगे। तो जी आप हमारे साथ रहिए और केबल कार में हम ट्रैवल कर चुके हैं और अब हम आपको पूरा प्रिंसेस आइलैंड विज़िट करवाते हैं और फुल आप उसको एंजॉय कीजिए और साथ रहिए।
तो जी हम काफ़ी हाइट पे आ चुके हैं और लोग यहाँ उतर के वॉक भी कर रहे हैं, वेदर को एंजॉय कर रहे हैं। और आप लोग भी ज़रूर विज़िट कीजिएगा, आप लोगों को ये जगह बहुत पसंद आएगी। जी माशाल्लाह ये आप देखें बहुत ही खूबसूरत ये व्यू है। छोटे छोटे ये सारे शिप्स हैं और बहुत मज़े का है। यहाँ पे लोग उतर भी रहे हैं, स्विमिंग भी कर रहे हैं। हमारा स्विमिंग का इरादा नहीं था तो हम लोग यहाँ नहीं उतरे, लेकिन बहुत सारी फैमिलीज़ जो है वो यहाँ लाजमी उतर रही हैं और यहाँ पे जो छोटा सा आइलैंड है इसको एंजॉय कर रही है और स्विमिंग कर रही है। और आप लोग हमारे साथ रहिए, चलते रहिए, हम आपको फुल टूर करवाएंगे, फुल दिखाएंगे। और ये देखें जी आराम से लोग बैठे हुए एंजॉय कर रहे हैं। यहाँ पे कोई स्विमिंग कर रहा है, कोई बोर्डिंग कर रहा है, कोई साइकिलिंग कर रहा है और बहुत मज़ा आ रहा है। और इसके बाद जी हम आपको आगे भी दिखाएंगे, फुल टूर है, साथ साथ रहिए, कहीं मत जाइए और एंजॉय कीजिए। तो जी अब हमारा जो है वो वापस हम आ गए हैं, बस थोड़ी सी देर में हम वापस पहुंचने वाले हैं। और आप ये देखें कितना ही खूबसूरत है ये। और प्लीज़ आप लोग डू विज़िट एंड बहुत मज़े की जगह है, एंजॉय कीजिए, फैमिली के साथ आइए। और आई सजेस्ट कि जब आप इस्तांबुल आएँ तो प्रिंसेस आइलैंड लाजमी आइए। तो जी अब हम जाएंगे कुछ खाने पीने के लिए और उसके बाद जी वापस जो हम क्रूज़ पे दोबारा जितना सफ़र अभी करके आए हैं उतना ही दोबारा सफ़र करेंगे। तो आई होप कि आपको ये व्लॉग अच्छा लगा होगा। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। बाय बाय।
Heybeliada está artístico.